असलम दोस्तों आज आपको बताना है कि आप बोर्ड ऑफ़ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन मुल्तान से अपने डॉक्यूमेंट की ऑनलाइन घर बैठे किस तरह वेरीफिकेशन करवा सकते हैं मुल्तान बोर्ड ने भी अभी ऑनलाइन मुकम्मल तौर पर सिस्टम स्टार्ट कर दिया है ये दो ऑप्शन आपके पास आ रहे हैं आपने सबसे पहले क्या करना होता है कि आपका अकाउंट बनाना होता है अकाउंट बनाने के बाद यहाँ पर आप अपना अकाउंट बना लेंगे अकाउंट बनाने के बाद ये प्रोफाइल है यहाँ से आप अपने सारे डॉक्यूमेंट ऐड करके तो यहाँ से अपना लेटर जो है वो प्रिंट कर लेंगे ये मेन वेबसाइट है अब अप्लाई करने का मैं मुकम्मल तरीका जो है वो आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले आपने क्या करना है कि ये मेन वेबसाइट आपके सामने ओपन है यहाँ पे आ रहा है ई वेरिफिकेशन ऑफ एकेडमिक सर्टिफिकेट तो इसका मतलब है कि ये टोटली ऑनलाइन है अभी आपको बोर्ड जाने की जरूरत बिल्कुल अब ये पेज आपके सामने ओपन होगा यहाँ पे ई मेल पासवर्ड आपसे मांग रहा है क्योंकि आपने पहले अकाउंट नहीं बनाया है आपने पहले अकाउंट बनाना है अकाउंट बनाने के लिए आप यहाँ पे आ रहा है क्रिएट न्यू अकाउंट को सिलेक्ट करेंगे तो ये पेज जो है वो आपके सामने ओपन होगा अब आपने यहाँ पे अपना एक वैलिड ईमेल लगाना है यहाँ पे आपने अपना ईमेल टाइप कर देना है मैंने अपना ईमेल टाइप कर दिया है नीचे सादा सा पासवर्ड बना देना है अच्छा आपका अकाउंट जो है वो बन जाएगा जो ही आप सेलेक्ट करेंगे तो प्लीज योर पासवर्ड एंड लॉग इन जो अनेबल नहीं किया हुआ तो इसका मतलब है कि आपका कोई कोड वगैरह आपके ई मेल पर नहीं आएगा फिलहाल आपने जो ई मेल इधर यूज किया अकाउंट बनाने में ठीक है वही आपने जो पासवर्ड बनाया वो लगा के आप क्या करेंगे किसको करेंगे की लॉग इन कर लें और यहाँ पे आ रहा है लॉग इन टू अकाउंट कर लें ये प्रोफाइल आपके सामने ओपन हो जाएगी यहाँ सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने अपनी मुकम्मल प्रोफाइल प्रोफाइल ब... नीचे आ जाएं। नीचे जरा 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 आ ये स्टेप देख लें कि वंस योर इज कम्प्लीटेड लेफ्ट साइड विल यानी जब आपकी कंप्लीट जो प्रोफाइल है वो बन जाएगी तो यहाँ मेन्यू शो होगा फिलहाल नहीं है आपने डॉक्यूमेंट ऐड करने हैं न्यू बैच बनाना है ये वो सारा ये आपने इसको थोड़ा तसली से पढ़ लेना है अब यहाँ पे एक बड़ी अहम चीज है आपको अगर कोई मसला हो तो आप इस मोबाइल नंबर पर पूछ लेंगे सबसे पहले तो यहाँ पे आए यहाँ आ रहा है ऑर्गेनाइजेशन और साथ आ रहा है इंडिविजुअल अगर आपने ऑर्गेनाइजेशन यानी आप जॉब किसी में अप्लाई यानी आपकी जॉब हो चुकी है और आप वो वेरिफिकेशन करवाना चाहते हैं तो आप वो ऑर्गेनाइजेशन नेम और वो सारा जो है यहाँ पे आप अपनी सारी इंफॉर्मेशन लिखेंगे ये ऑर्गेनाइजेशन के लिए आप आप यानी पहले जो आप कर रहे हैं तो डिपार्टमेंट आपसे कहता है कि कि भाई डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा के तो वो आप करेंगे इवन आपने यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है तो बाज़ा यूनिवर्सिटी कहती है कि आप अपने डॉक्यूमेंट जो है वो हमें वेरीफाई करवा के दें तो वो इंफॉर्मेशन आपने यहाँ पे लिखनी है तो यहाँ पे क्या आप सिलेक्ट करेंगे ऑर्गेनाइजेशन अगर आपने आपने तौर पर जाती असीत तो में डॉक्यूमेंट जो है वो अटेस्ट करवाने तो यहाँ पे इंडिविजुअल आप इसको कर लेंगे मोबाइल नंबर एड्रेस ईमेल आपका पहले ही आ चुका है तो यहाँ पे आप अपना नाम लिख लें मोबाइल नंबर लिख देंगे और नीचे आप लिख देंगे अपना मुकम्मल एड्रेस एड्रेस आपने बिल्कुल अपना ठीक लिखना है ये करने के बाद आप क्या कर देंगे इसको कर देंगे अपडेट और अगर आपने दूसरी वेरीफिकेशन करवानी हो तो ऑर्गेनाइजेशन की इंफॉर्मेशन जो है वो हम एंटर करेंगे इसको कर देंगे अपडेट योर चेंजेस आर सेव्ड तो इसको कर देंगे ओके तो अभी देखिए कि हमारी तरफ ये जो मेन्यू है वो ओपन हो गया है यहाँ पे आपने डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं क्रिएट न्यू बैज एंड कंफर्म ये वो तो ये अब हम देखते हैं कि सबसे पहले आप आ जाएंगे डॉक्यूमेंट जो हमने अपलोड करने हैं हमने क्या करना है कि मैंने मैट्रिक की सनत करवानी है या इंटरमीडिएट की करवानी है तो बारी बारी ये मैं मुझे ऐड करना पड़ेंगे फिलहाल मैं मैट्रिक की करवा रहा हूँ मैंने ये मैट्रिक कब पास किया था वो मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगा उसका रोल नंबर लिख दूंगा और मेरा जो नाम है वो मैं लिख दूंगा राइट फादर नेम लिख दूंगा उसके बाद मैं यहाँ पे अपनी प्रोफाइल पिक्चर जो है वो ऐड कर दूंगा ठीक है ये मैंने कर दिया से। सेव डॉक्यूमेंट मैं ओके कर दूंगा यहाँ पे मेरा नाम और वो सारी चीजें आ रही होंगी अभी मैंने कोई और डॉक्यूमेंट करवाने है तो मैं इंटरमीडिएट भी इंटर कर दूंगा वो जब मैंने पास किया वो सारी इंफॉर्मेशन लिख दूंगा रोल तो नंबर लिख दूंगा नाम फादर नेम अगेन मैं डॉक्यूमेंट चूज कर लूंगा और प्रोफाइल पिक्चर लगा दूंगा और ये भी सेव कर ये मैसेज आ गया जी डॉक्यूमेंट सेव सक्सेसफुली मैंने ओके कर दिया अभी मैं देखता हूँ कि ये बैच मेरे दो क्रिएट हो चुके हैं इसमें मैट्रिक है और इंटरमीडिएट है ठीक है जी ये दोनों मैंने अटैचमेंट यहाँ पे कर दिए है यहाँ पे एक्शन आ रहा है कि भाई इनमें से कोई डिलीट करना है तो वो कर सकते हैं नहीं करना तो आप नहीं करेंगे ठीक है जी जितने आप डॉक्यूमेंट ऐड करेंगे वो यहाँ पे ऐड होते जाएंगे तो अब आपने क्या करना है यहाँ पे तो सिलेक्ट डॉक्यूमेंट बाय क्लिकिंग एंड क्रिएट बैच के बैच आप करें बैच क्रिएट करें तो मैंने दोनों डॉक्यूमेंट सिलेक्ट कर लिए ठीक है।, है जी तो मैं अब कर लूंगा क्रिएट बैच बैच नंबर है गया जी बाईस दस और मैं कर दूंगा ओके और कंफर्म बैजेस में मैंने चेक करना है कि मेरे कंफर्म कौन से हैं अब यहाँ पे एक और आपने चीज देख लेनी है कि जो डॉक्यूमेंट आप इधर वंस कैन नॉट बी तो यहाँ पे आप देख लें कि जो बैज आपने करने है उस वक्त आपने अपना नाम वगैरह वो सारा ठीक तरीके से चेक कर लेना है क्योंकि बाद में ये ऐड नहीं होना है तो आप व्यू कर सकते हैं इसको ये व्यू है ये बैच क्रिएट हो चुके हैं अब जो है वो इधर से डाटा आपका पता है आपको पता है कि यहां से गायब हो चुका है तो हम आप कंफर्म बैज जो है वो चेक कर लेते हैं अब आप यहां पे आ चुका है कि यहां पे आपके बैज हैं, यहां से आप इसको कैंसिल कर सकते हैं यहां पे आ है कंफर्म। तो आप अगर इसको कंफर्म कर दें दो आपके बैज हैं बैच पहले आपने क्रिएट किया उसके बाद उनको कंफर्म कर दिया तो यहाँ पे आपका आ रहा है जी चलान आ रहा है पे ये चलान आप डाउनलोड करेंगे आप देखिए यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन जो है वो आ चुकी होगी नाम आ चुका है एड्रेस आ चुका है फोन नंबर आ चुका है ठीक है ये चलान ऊपर चलान नंबर जो है वो आ चुका है ये ऑफिस यूज ओनली आप इसको क्यों कुछ नहीं करेंगे यहाँ पे नीचे फीस आ रही है ये फीस आप पे करेंगे तो ये ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे आपका जो क्या नाम है चलान जो है वो अपडेट हो जाएगा तो उसके बाद आप क्या करेंगे कि यहाँ पे आप प्रिंट वेरिफिकेशन जो लेटर है प्रिंट अटेस्टेड डॉक्यूमेंट डाउनलोड कर लेंगे तो ये एक मुख्तर सा तरीका है बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन से ऑनलाइन डॉक्यूमेंट अटेस्ट करवाने का भी आपको बोर्ड जाने की जरूरत नहीं है आप घर बैठे ये जो है ऑनलाइन वेरिफिकेशन करवा सकते हैं आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं उम्मीद है वीडियो आपके लिए मल इसके अलावा ये मेरा चैनल है आप इसके ऊपर सारी वीडियोस वगैरह देख सकते हैं तमाम बोर्ड की आप प्लेलिस्ट में आ जाएंगे तो आपको सारी वीडियो की प्लेलिस्ट मिल जाएगी किसी भी बोर्ड में अप्लाई करना हो मोफा में आई में किसी यूनिवर्सिटी में किसी भी बोर्ड की जो वीडियो है वो आपने चेक करनी हो इसके अलावा लेटेस्ट जॉब्स वगैरह भी होती हैं एच ई सी की बहुत सारी वीडियो मौजूद हैं अमामा इकबाल का सारा कुछ मौजूद है ये कुछ ट्यूटोरियल पड़े हुए हैं ऑफिस के पावर पॉइंट माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्ल्ड विंडो टेन के पड़े हुए हैं तो ये आप सारा एक एजुकेशनल मुकम्मल चैनल है इसमें ये सारी चीज़ें भी आप देख सकते हैं तो इसके बाद आपने जाहिर है बोर्ड से वेरीफाई करवाने के बाद आपने वोफा से टेस्ट करवाने हैं और आई बी सी सी से तो उनका ये सारी वीडियोज़ भी मौजूद है उम्मीद है वीडियो आपके लिए मालूमाती होगी खुदा